नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। आज मैं बताऊंगा कि जो कीज़ कवर जाती हैं कीबोर्ड की, उसे आप कैसे फिट कर सकते हैं। इस तरीके से जो की कवर जाती है उसे कैसे फिट करेंगे। तो जब हमारे लैपटॉप में ये जब की निकल जाता है तो हमें लगता है कि हमारा कीबोर्ड जो है वो ख़राब हो गया है। तो ख़राब नहीं होता है, ये जो लॉक है ना, ये आप देख सकते हैं, ये लॉक खुल जाता है। इस लॉक को कैसे लगाना है वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले क्या करना है आपको, वो जो बटन पे लॉक रहती है या बेस पे रहती है, उस दोनों में से किसी न किसी को, दोनों में से लॉक को पहले खोल लेना है। तो इस तरीके से आप पहले लॉक खोलेंगे। मैं आपको दिखा रहा हूँ वो लॉक कैसी होती है। इस तरीके का लॉक होता है, दो पीस होती है, एक बड़ा सा होगा और उसके नीचे एक छोटा सा होगा। अब जो कीबोर्ड का बेस होगा ना, उसमें एक राइट साइड से मान लीजिए नीचे वाली बीच वाली की लगती है, तो लेफ़्ट साइड से अपर वाले का लॉक होगा। इस तरीके से लॉक हो जाएगी। ये देखिए, मैं उठा के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये बीच से उठता है। अब आ जाएंगे कीज़ में। तो वो जो की है ना, जैसे मेरा के कपड़ा हुआ है, बैक साइड में देखिए, ऊपर वाला जो है ये प्रेस करके अगर हम लॉक करेंगे तो आराम से हो जाएगा, और नीचे वाला जो है वो स्लाइड करके लॉक होगा। तो स्लाइड करके लॉक कैसे करेंगे वो मैं दिखा रहा हूँ। तो सबसे पहले जो है की जो है वो मेरा के सीधा देख लेंगे और उसके बाद स्लाइड करके लॉक करेंगे। तो बहुत ही आराम से रखना है। ये देखिए, फील करना होगा कि स्लाइड जब हम कर रहे हैं तो वो लॉक हो रही है कि नहीं हो रही। ये मैंने फील किया, स्लाइड होगी, ये लॉक हो गया, बस लॉक हुई। अब मैं क्या करूँगा, प्रेस कर दूंगा तो वो फिट हो जाएगी। ये साउंड सुन सकते हैं आप। हाँ, ये इस तरीके से। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दे दोस्तों।